हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल करनाल ज्वेलर्स नुकेरा में स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे चांदी का टांका कैसे बनता है। तो हम कच्ची चांदी 50 ग्राम लेंगे और जस्त 9 ग्राम और पित्तल 9 ग्राम लेंगे और इसमें तांबा 17 ग्राम डालकर गलाई कर लेंगे। और अब ये चांदी का टांका तैयार है। ये चांदी का टांका हर पुरानी से पुरानी पजेब जोड़ने में और कौन सी भी चांदी पर जोड़ लगाने के लिए यूज किया जा सकता है। धन्यवाद।